السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، عزيز بچو، طلبا و طالبات، آپ تمام حضرات کا اس اسلامک کلاسز میں استقبال ہے. ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کرتے ہیں کہ آپ لوگ جو اپنا وقت نکال کر کے اس پروگرام میں آتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ لوگوں کو اجر عظیم سے نوازے، اور جس مقصد سے آپ لوگ آئے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ لوگوں کو آپ کے اس مقصد میں کامیاب کرے. بچوں، جیسا کہ ہم اور آپ سارے لوگ جانتے ہیں کہ اس پروگرام کا ایک مقصد یہ ہے میں کہہ یہ رہا تھا کہ جیسا کہ ہم سارے لوگ جانتے ہیں کہ اس پروگرام کا ایک مقصد یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کو اسلامی عقیدہ سکھا سکیں. یہ دارالخیر فاؤنڈیشن کی طرف سے ایک چھوٹی سی کوشش ہے، اور ہمیں قوی امید ہے کہ انشاءاللہ ہم اس کے اندر کامیاب ہوں گے اور ہمیں کامیابی ملے گی. بس اس میں آپ حضرات کا ہمیں تعاون چاہیے، آپ بچوں کا، آپ پیرنٹس کا ہمیں اس کے اندر تعاون چاہیے کہ یہ میسج جو آپ کو پہنچے اس کو اپنی حد تک محدود نہ رکھیے، بلکہ آپ میرے ساتھ رہیے اس سفر میں. آپ میرا ساتھ یہ مانا کر کے دیجئے کہ جو میسیجز میں آپ کو بھیجوں، خاص طور سے کلاسز کے یا جو ہمارا کمپٹیشن ہونے والا ہے اس کا، اس میں آپ لوگوں کا تعاون چاہیے کہ آپ اسے دوسروں تک پہنچائیں، کہ ہمارے اس سفر میں زیادہ سے زیادہ لوگ شریک ہو سکیں اور زیادہ سے زیادہ بچے فائدہ اٹھا سکیں. کیونکہ میرا اپنا یہ ماننا ہے کہ یہ بچے ہماری قوم کے معمار ہیں، مستقبل ہیں، فیوچر ہیں. اگر ہم نے ان کی بنیاد صحیح رکھ دی، اگر ہم نے ان کی تربیت صحیح کر لی، تو آگے چل کر کے ہمارے بچے قوم کے رہبر ہوں گے، پیشوا ہوں گے، دائی ہوں گے، امام ہوں گے. اور یہی دیکھا گیا ہے کہ جس جیل کی پرورش کی گئی ہے وہ آگے چل کر کے انہوں نے اپنا نام روشن کیا ہے، اپنی قوم کا نام روشن کیا ہے، اپنے ماں باپ کا نام روشن کیا ہے. تو جہاں ہماری کوشش ہے، دارالخیر فاؤنڈیشن کی کوشش ہے، وہیں پہ آپ کی بھی کوشش ہونی چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ کوشش کرتے ہوں گے، اپنے ملنے جلنے والوں کو یہ باتیں ضرور بتلاتے ہوں گے. کلاسز ہیں تو بچوں کو اس کے اندر ڈالیں، اور آج کل تو اور بھی اچھا ہے کہ لاک ڈاؤن ہے، آپ کو کہیں جانا نہیں ہے، کلاسز نہیں ہے، کوئی بہانہ بھی نہیں ہے، کوئی بہانہ بھی نہیں ہے. تو ہم اپنے بچوں کو اس کے اندر ڈالیں اور ان سے کہیں کہ آپ اس کے سامنے بیٹھیں، اس میں آپ کا دین کا بھی فائدہ ہے، دنیا کا بھی فائدہ ہے، کیونکہ آپ کمپٹیشن بیٹ کریں گے. آپ اگر اس کے اندر کامیاب ہو گئے تو اگر آپ کامیاب ہو گئے تو پھر آپ کو انعامات سے بھی نوازا جائے گا، آپ کو سرٹیفکیٹ بھی دیا جائے گا. تو یہ ساری چیزیں ہوں گی انشاءاللہ. تو بہرحال آج جو ہم آپ کے سامنے بیان کریں گے وہ بہت اہم ٹاپک ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے مکہ کے اندر بھیجا تھا تو اسی بات کی دعوت بھی دی تھی کہ دیکھو یہ کام کرنا جا کر کے. وہاں پہ بہت ساری برائیاں تھیں، پچھلے کلاس میں بات آ گئی ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی کو چھیڑنے کی کوئی حکم نہیں دیا، بلکہ آپ نے کہا کہ جاؤ اور لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف بلاؤ. تو اب ہمارے سامنے ہمارے بچے ہیں اور ہم ان کا کیمرہ کھولیں گے اور کھول کر کے ایک سوال پوچھیں گے آپ لوگوں سے. آپ لوگ تیار رہیے، اور سوال کا جواب دینے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی ہاتھ اٹھا سکتا ہے. سوال بڑا آسان ہے، بہت ایزی ہے. میں تھوڑا سا آپ لوگوں کو قریب کر دیتا ہوں سوال کے، کہ میں سوال کیا پوچھوں گا آپ لوگوں سے. میرا سوال آپ لوگوں سے یہ ہوگا کہ آپ سارے لوگ جانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی اور رسول بھیجے ہیں ہر دور میں، جب جہاں ضرورت پڑی.
अल्लाह तबारक व तआला ने रसूल भेजे, नबी भेजे, लेकिन हमारे आखिरी नबी जनाब अरबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूरी इंसानियत के लिए भेज दिया। और सवाल यह है कि अल्लाह तबारक व तआला ने नबियों और रसूलों को क्यों भेजा है, क्या रीजन पड़ी कि अल्लाह तबारक व तआला ने नबी और रसूल को भेजे? जवाब देने के लिए हाथ उठे हैं, चले मैं पहला सवाल ले लेता हूँ। ये यहाँ पे कोई बच्ची है, नाम लिखा हुआ उनका शमशाद अहमद, बच्ची का नाम मुझे पता नहीं। जी बेटा बताइए, आप क्या नाम है आपका? सबिया। जी सबिया। सबिया कहाँ से हो बेटा? मैं इंडिया से। चले आप, मैंने सवाल किया है कि अल्लाह तबारक व तआला ने रसूलों को क्यों भेजा है? अल्लाह ताला ने रसूलों को लोगों की हिदायत के लिए और शिर्क से महफूज रखने के लिए भेजा। बहुत अच्छा जवाब है इनका कि अल्लाह तबारक व तआला ने रसूलों को जब भेजा, जब लोग शिर्क के अंदर मुब्तला हो गए, जब लोग अल्लाह तबारक व तआला को छोड़ करके गैरुल्लाह की पूजा करने लगे, तो अल्लाह तबारक व तआला ने रसूलों का सिलसिला रसूलों को भेज दिया। तो सबिहा का जवाब बिल्कुल सही है कि अल्लाह तबारक व तआला ने रसूलों को लोगों की तरफ इसलिए भेजा कि वो जा करके लोगों को अल्लाह तबारक व तआला की इबादत की तरफ लाएं, और जो लोग भटक चुके हैं, जो लोग राह रास्ते से हट चुके हैं, उनको सीधे रास्ते पर लगा दें, और जो लोग गैरुल्लाह की इबादत करने लगे हैं उनको उससे मना कर दें। ये जवाब इनका बिल्कुल सही है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद के अंदर इरशाद भी फरमाया है कि وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ। ये देखो इसके अंदर मकसद बयान किया गया है कि हमने रसूलों को भेजा क्यों। ये सूरह अन्नहल आयत नंबर 36 है, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ, कि हमने हर उम्मत में एक रसूल भेज दिया और उसके जरिए सबको खबरदार कर दिया। अटेंशन प्लीज, क्या है कि अल्लाह की बंदगी करो और तागूत की बंदगी से बचो। तागूत किसे कहते हैं, ये सवाल आपका एग्जाम में आ सकता है बच्चों। इसलिए देखो, ऐसा टीचर आपने नहीं कहीं पाया होगा कि टीचर पढ़ाते पढ़ाते बता दें कि ये आपके एग्जाम में आ सकता है। मैं आप लोगों को इशारा करते करते चलता हूँ, तो आप लोग मौके को गनीमत समझते हुए थोड़ा सा टिक मार दिया करें यहाँ पे। तागूत किसे कहते हैं, हो सकता है कि मैं आपसे पूछ लूँ तागूत किसे कहते हैं और आपको लिखना पड़े। हो सकता है मैं तागूत पूछ लूँ कि तागूत किसे कहते हैं और आपको ऑप्शन दे दूँ, दोनों भी हो सकता है। तो बहरहाल, तागूत कहते हैं हर उस चीज को जिसे अल्लाह को छोड़कर पूजा जाए, अल्लाह को छोड़कर के जिसकी पूजा की जाती है और वो उस पर राजी हो, जो पूजा कर रहा है उसको उस पर राजी हो, तो क्या है वो तागूत है। वो जिसे अल्लाह को छोड़कर पूछे और पुकारे और वो उस पर राजी हो, तागूत वही होता है। ठीक है, यानी अल्लाह कुल्लु मा युअबद मिन दूनिल्लाहि सुभानहु व तआला फहुवा तागूत। हर वो शख्स या हर वो चीज जिसकी पूजा की जाए अल्लाह तबारक व तआला को छोड़ करके, वही तागूत है। चलिए, और एक हदीस भी है कि तमाम अंबिया आपस में भाई भाई हैं और उनका एक ही दीन है, यानी वो जिस मकसद के लिए आए हैं सब एक मकसद के लिए आए हैं कि अल्लाह तबारक व तआला की इबादत की तरफ लोगों को लाएं, और जो गैरुल्लाह की इबादत कर रहे हैं उससे उनको मना करते हैं। अच्छी बात है। अच्छा, तौहीद किसे कहते हैं, तौहीद के बारे में आप लोग क्या जानते हैं? व्हाट इज द डिफिनेशन ऑफ तौहीद, एक जुमले में कौन बता सकता है? तौहीद हम लोग बहुत सुनते हैं, तौहीद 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 और शिर्क और तौहीद। चलो भाई, असद आसिफ साहब यहाँ कुछ इशारा कर रहे। जी असद साहब, असद अपना माइक खोल लीजिए बेटा। हाँ, एक अल्लाह की इबादत करना। अहसन, एक अल्लाह की इबादत करना यानी अल्लाह को एक जानना और अल्लाह को एक मानना है कि नहीं? अल्लाह को एक जानना और अल्लाह को एक मानना, यानी आप जानो कि अल्लाह ताला एक है और मानो भी कि अल्लाह ताला एक है। ये नहीं कि जानना ही खाली काफी हो गया, जानने के साथ साथ आपको मानना भी पड़ेगा। और ये बगल में जो आपकी बहन बैठी है छोटी सी, क्या नाम है इनका?
आसिया। अरे भाई खान साहब, वालेकुम सलाम। वालेकुम सलाम, कैसे हो? अच्छे कैसे, हैं। कहाँ से हो बेटा? हैदराबाद। ओहो यार, लगता है मुझे हैदराबाद आना पड़ेगा अब आप लोगों से मिलने। कितने अच्छे अच्छे बच्चे हैं हैदराबाद में, तो मुलाकात करने के लिए तो आना ही पड़ेगा। चलो शाबाश, बहुत अच्छा जवाब है आपका असद आसिफ। तो तौहीद कहते हैं कि अल्लाह ताला को एक जानना और अल्लाह ताला को एक मानना। तौहीद की कितनी किस्में हैं? काइंड्स ऑफ तौहीद कौन बताएंगे? तौहीद की कितनी किस्में हैं, कितनी वैरायटीज हैं? तौहीद की कुल तीन किस्में हैं। कितनी किस्में हैं? तीन किस्में हैं। नंबर एक है तौहीद रुबूबियत, नंबर दो तौहीद उलूहियत, और नंबर तीन तौहीद अस्मा व सिफात। तीन है, तौहीद रुबूबियत, नंबर दो तौहीद उलूहियत, नंबर तीन तौहीद अस्मा व सिफात। आप लोग इसको लिख लें, ऐसे बहुत ज्यादा परेशान ना हो। हम आप लोग किताब भेजेंगे ग्रुप में, हम किताब भेजेंगे और आप लोग किताब से पढ़ लीजिएगा, ठीक है बच्चों? अच्छा, तौहीद रुबूबियत किसे कहते हैं, तौहीद उलूहियत किसे कहते हैं, और तौहीद अस्मा व सिफात किसे कहते हैं, ये भी जरा जानना चाहिए ना। तौहीद उलूहियत कहते हैं कि अल्लाह ताला को अफआल में एक मानना, अल्लाह ताला को उसके अफआल में एक मानना, यही तौहीद उलूहियत है। अफआल बहुत सारे हैं, अफआल मतलब काम। ये जो काम पूरी दुनिया के अंदर हुआ है ये कौन किया है? चले मैं किसी का माइक खोलना चाहूँ, किसका माइक खोलूं बच्चों? अल्लाह का काम क्या है? अल्लाह को उसके काम में एक मानना, क्या समझे इससे आप लोग? कौन जवाब देंगे? हाथ उठाइए नसरुल्ला। नसरुल्ला अपन हाँ सामने। सलाम हाँ प्रोफेसर, वालेकुम। अस्सलाम। अल्लाह का काम क्या है? अल्लाह ने क्या क्या काम किया? अल्लाह का क्या काम है? असल में अगर हम देखें तो अल्लाह ताला को हमारी कोई जरूरत नहीं, लेकिन हाँ हमें, हम उनके मखलूक, हम अल्लाह ताला ने हमें बनाया, हम उनके मखलूक है, तो यानी इसीलिए हाँ, हमें। बात सुनो, बात सुनो। आपने कहा अल्लाह ने हमको बनाया, तो ये किसका काम है? अल्लाह का काम है। तो हाँ यानी हमें बनाने में अल्लाह ताला का कोई शरीक नहीं है, कोई पार्टनर नहीं है। नहीं है। तो ये हो गया अल्लाह का काम कि अल्लाह ताला खालिक है, पैदा करने वाला है। या इसी तरीके से रोजी रोटी कौन देता है? रोजी रोटी अल्लाह अल्लाह सुबहान व तआला ही देता। अल्लाह सुब्हानहु ताला देते हैं। तो इसका मतलब रोजी रोटी देने में भी किसी का दखल नहीं है, वो अल्लाह ताला के हाथ में है। हाँ जमीन और आसमान को किसने पैदा किया है? अल्लाह सुबहान व तआला ने। कोई उसका पार्टनर नहीं है। नहीं, पहाड़ किसने बनाए हैं? अल्लाह सुबहान व तआला ने। कोई उसका पार्टनर नहीं है। नहीं है। सूरज कौन निकालता है? अल्लाह सुबहान व तआला। कोई उसका पार्टनर नहीं है। बारिश कौन नाजिल करता है? अल्लाह सुबहान व तआला। कोई भी उसका पार्टनर नहीं। यानी दुनिया के अंदर जो भी काम चल रहा है या जो काम हो रहा है, जो दुनिया किसने बनाई है? अल्लाह सुबहान व तआला ने। हाँ, यानी दुनिया के बनाने में किसी का कोई दखल नहीं है, नहीं ठीक है। यानी आप जब दुनिया को देखेंगे, दुनिया के अंदर जितनी चीजें हैं और दुनिया का जो निजाम और दुनिया का जो सिस्टम चल रहा है, सुबह सूरज तुलू होता है, शाम को गुरूब हो जाता है, रात होती है, फिर सितारे निकल आते हैं, फिर चांद निकलता है, फिर चांद की रोशनी फैलती है, फिर कभी कभी चांद खत्म हो जाता है, घटा टोप तारीकी हो जाती है ना। बारिश का मौसम आया, बारिशें हो रही है, बर्फबारी हो रही है, तूफान आ गया, लहरें उड़ गई, कहीं कुछ हादसा हो गया, लोग बीमार हो गए, लोगों को शिफा देने वाला कौन है? अल्लाह सुबहान व तआला। ये सारा काम अल्लाह ताला का है। और इस सारे काम में अल्लाह तबारक व ताला का कोई साथी और शरीक नहीं, कोई भी पार्टनर नहीं। यही है तौहीद रुबूबियत। लेकिन अगर आप उठ करके खड़े हो जाएं और कहें कि नहीं, ये मतलब रोजी रोटी तो फला देता है, ये शिर्क हो गया। औलाद कौन देता है? अल्लाह सुबहान व तआला। ठीक है, अगर किसी की शादी हुई, बच्चे नहीं हुए, चला गया मजार पे, तो क्या हो गया? गोया कि
गोया कि वो अल्लाह ताला को छोड़ करके मजार के अंदर जो मौजूद है कब्रिस्तान के अंदर, वो उसको उसका पार्टनर मानता है, तो क्या हो गया है? ये शिर्क हो गया। क्या हो गया? शिर्क हो गया, और अल्लाह तबारक व तआला इसको बर्दाश्त नहीं करेगा। तो तौहीद का अपोजिट क्या है नसरुल्लाह? तौहीद शिर्क। शिर्क, और शिर्क का अपोजिट क्या है? तौहीद। तौहीद और शिर्क, मुमताज। अब देखो मैं आप लोगों को एक बात ही बताते चलता हूँ कि अगर दुनिया के अंदर कोई शख्स है और उसने शिर्क नहीं किया है, यानी अल्लाह ताला के साथ शिर्क नहीं किया है, उसके काम में, उसके इबादात में और उसकी जो नेम है उसमें भी शिर्क नहीं किया है, तो वो दुनिया के अंदर कितना भी गुनाह कर ले, अगर अल्लाह तबारक व तआला चाहेगा तो उसको माफ करके वैसे जन्नत में डाल देगा, और अगर अल्लाह ताला चाहेंगे तो उसको उसकी सजा देंगे, उसके बाद उसको उठा करके जन्नत में डाल देंगे, ठीक है। और अगर कोई शख्स दुनिया के अंदर बड़ा नेक काम करता है, नमाज, रोजा, हज, ज़कात, सदका और खैरात, कुछ भी करता है, मतलब सब काम किया जा रहा है, ठीक है, लेकिन अगर उसने शिर्क कर लिया तो इस सारा अमल उसका क्या हो जाएगा? बर्बाद हो जाएगा। सारा अमल क्या हो जाएगा? बर्बाद हो जाएगा। इसलिए बच्चों आप लोग सारे लोग सुनो, इस क्लास के अंदर जितने बच्चे हैं और जो लोग भी मुझे देखेंगे या देख रहे हैं, आप लोग अपने जहन में ये बात बिठा लीजिए कि आपके अगल बगल में अगर कहीं शिर्क हो रहा है, यानी आपने सुना कि सारा काम कौन किया? अल्लाह ताला ने किया। जमीन और आसमान को पैदा करने वाला अल्लाह ताला है, शजर और हजर को पैदा करने वाला अल्लाह ताला है, दुनिया और माफिया को पैदा करने वाला अल्लाह ताला, यानी दुनिया के अंदर जो कुछ भी है, दुनिया का जो निजाम और सिस्टम चल रहा है वो भी अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से चल रहा है। अगर अल्लाह तबारक व तआला चाहे तो इस दुनिया को तबाह बर्बाद कर दे। एक बार कहेगा कुन फयकुन, कहेगा कि हो जा तो काम हो जाएगा, और फिर दोबारा अल्लाह तबारक व तआला दुनिया को ऐसे ही या इससे बेहतर बसा सकता है। तो ये काम किसका है? अल्लाह ताला का है, उस काम में किसी को शरीक और साझी नहीं ठहराना है। दूसरी बात यह है, अब इसको छोड़ करके आप चलिए तौहीद उलूहियत की तरफ। तौहीद उलूहियत क्या है? तौहीद उलूहियत कहते हैं कि जितनी भी इबादतें हैं, जितनी भी इबादत है, नमाज, रोजा, हज, जकात, जो कुछ भी है, नजर व नियाज और उम्मीद लगाना और खौफ खाना और अजाब से डरना और किसी चीज को मांगना, तलब करना, मदद करना, मदद मांगना, इबादत करना, ये सब कुछ किसके लिए होना चाहिए? ये अल्लाह तबारक व तआला के लिए होने चाहिए, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला एक है। अब नसरुल्लाह आप ये बताओ कि जब अल्लाह ताला ने हमको बनाया है, पैदा किया है, माँ के पेट में हमें 9 महीना रखा, वहां हमारी जरूरियात की सारी चीजों को अल्लाह तबारक व तआला ने मुहैया कर दिया, अब जब इंसान दुनिया में आता है, बड़ा होता है, जवान होता है, तो है इबादत किसकी करनी चाहिए? बेशक अल्लाह सुभान व तआला की करना चाहिए। अच्छा आप बता सकते हो कि इबादत किसे कहते हैं? इबादत की तारीफ, व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ इबादत? डेफिनेशन ऑफ इबादत किसी किसी को भी अल्लाह के मतलब कि अल्लाह का कोई भी पार्टनर नहीं बनाना, और अल्लाह से मतलब कि अल्लाह से कोई भी शिर्क ना करना या फिर शरीक ना करना। और ये तो आप शिर्क की बात बता रहे हो कि अल्लाह ताला के अलावा किसी को पूजना नहीं। मैं आप मुझे बताओ कि इबादत से आप क्या समझते हो? व्हाट द डेफिनेशन ऑफ इबादत? इबादत चले वहां मिर्ज़ा अरसलान साहब के साथी हैं, वो पूछ रहे हैं, मैं उनको माइक दे देता हूँ। जी मिर्ज़ा अरसलान भाई बताओ बेटा, माइक खोलो अपना। जिस चीज अल्लाह पसंद करता है। हाँ, जिस चीज अल्लाह पसंद करता है, हर वो चीज जिसको अल्लाह तबारक व तआला पसंद करता है, वही क्या है? इबादत है। वही क्या है? इबादत है। और इबादत किसके लिए होनी चाहिए? अल्लाह ताला के लिए, अल्लाह तबारक व तआला के। मुमताज। रेहान आप बताओ, ओपन योर माइक रेहान। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी बोलो बेटा, इबादत की डिफिनेशन क्या है? वो तमाम चीजें जिसको अल्लाह पसंद करता है। अहसन, वो तमाम चीज जिसको अल्लाह तबारक व तआला पसंद करता हो, तो वो सारी चीजें जिसको अल्लाह तबारक व तआला पसंद करते हैं आप गैरुल्लाह के लिए नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, वा इलाहुकुम इलाहु वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम,
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. ये है कि तुम्हारा माबूद एक ही है. तुम्हारा माबूद कितना है? एक माबूद है. उस रहमान और रहीम के अलावा कोई माबूद बरहक नहीं है. चले मैं यहीं पे आप लोगों से एक सवाल पूछ लेता हूँ. बड़ा आसान सा सवाल है. कलमा है छोटा सा ला इलाहा इल्लल्लाह. ला इलाहा इल्लल्लाह का कौन तर्जमा करेंगे? इतने सारे लोग बैठे हैं आप क्लास में, आप बताओ कि ला इलाहा इल्लल्लाह. सब लोग शिरकत करो, सब लोग पार्टिसिपेट करो. आप लोग आए हो यहाँ पे, आप समझो क्लास में हो, तो आप लोग शिरकत करो कि ला इलाहा इल्लल्लाह का माना क्या है. कौन बताएंगे? मैं कोई नया चेहरा देखना चाहता हूँ. यहाँ पे निकाहत आ रहा है जी. निकाहत बताओ बेटा. अल्लाह के सिवा. अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम जी बोलो. अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं. अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है. चलो आप सुनो, दूसरा जवाब आएगा कि कौन सा जवाब सही है. कौन करेंगे तर्जमा? साथ ले आकर बताओ. ओपन योर माइक. यस. वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू. वालेकुम सलाम. बताओ ला इलाहा इल्लल्लाह का माना क्या है? अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं. बस जी इतना ही जी. चलो शाबाश. अभी आप सुनो, इसके अंदर कुछ इजाफा होने वाला है. तौहीद उलूहियत. शुरैम अफान बताओ बेटा. आपका माइक बहुत खराब रहता है शुरैम साहब. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम जी. बताइए. आर यू वाचिंग? अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं. अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, ठीक है. अभी तीन लोगों ने बताया है, तीन लोगों का जवाब एक ही जैसा है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है. और कौन बताएंगे यहाँ पे? हाँ यहाँ पे हम्मूद है जी. हम्मूद बताइए. माइक खोलो अपना पहले. मौलाना. अस्सलाम वालेकुम शेख. वालेकुम सलाम शेख. अल्लाह के सिवा माबूद को, अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल. ये हुआ तर्जमा सही. आप लोग अपने अपने ट्रांसलेशन को सही करो, करेक्ट कर लो. ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं है कोई माबूद बरहक मगर अल्लाह. क्यों? क्योंकि आप जिसको, किसी को भी अगर आप पूजा करोगे, जैसे मिसाल के तौर पे ये बॉटल है, आप बॉटल के सामने खड़े हो गए ऐसे ऐसे करने लगे, तो गोया कि आप इसको पूज रहे हैं, और यही हो गया माबूद. ये क्या हो गया? माबूद. तो इस लायक नहीं है कि इसको पूजा जाए. समझ रहे हैं ना? ये इस लायक नहीं है कि इसको पूजा जाए. ये पानी है, आप इसको पी लीजिए, फेंक दीजिए. इसके अंदर कोई शक्ति नहीं है कि ये आपको कुछ दे सके. समझ रहे हैं ना? अब देखो, इसी की बात पर मैं आपको बता दूं कि कुछ लोग आपसे सवाल कर सकते हैं कि अच्छा आप लोग कहते हो कि सिर्फ अल्लाह की पूजा करनी चाहिए, तो आप क्यों जाकर के हजरत अस्वद को चूमते हो? समझ रहे हैं ना? वो अगर कोई पूछ ले कि आप लोग हजरत अस्वद को, जो खाने काबा में हजरत अस्वद लगा हुआ उसको चूमते क्यों, तो कौन क्या जवाब दोगे आप बताओ मुझे? कौन जवाब देगा? चले अब्दुल हादी से पूछ लेते हैं. अब्दुल हादी माइक खोलो अपना. हाँ अब्दुल हादी, आप कहाँ से हो बेटा? ये इलाहाबाद. इलाहाबाद से. चले अब्दुल हादी, आपने सवाल समझ लिया मेरा जी. क्या जवाब दोगे आप? अगर कोई पूछ ले कि आप बोलते हो कि पत्थर नहीं, पत्थर भी कुछ नहीं है, तो आप क्यों चूमते हो हजरत अस्वद को, तो क्या जवाब दोगे? क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा किया है. मुमताज, एक्सेलेंट जवाब है आपका. क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा किया है, और हम वही कुछ करते हैं जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया है. अहसन, बहुत अच्छे अब्दुल हादी. अब्दुल हादी का जवाब बहुत परफेक्ट है. यही चीज हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने, एक बार वो हजरत अस्वद को चूमे, और चूमने के बाद जब पलटे तो हजरत अस्वद को मुखातब करके कहा. क्या कहा? उन्होंने कहा कि मैं जानता हूं कि तू एक पत्थर है. बस उन्होंने कहा कि मैं जानता हूं कि तू सिर्फ एक पत्थर है, और मैं तुझे चूमता हूं सिर्फ इसलिए. उन्होंने कहा कि मैं ये जानता हूं कि तू ना नफा पहुंचा सकता है ना नुकसान पहुंचा सकता है, लेकिन मैं सिर्फ तुझे इसलिए चूमता हूं कि मेरी नजरों ने देखा है कि मेरे महबूब ने तुझे चूमा. ये होठ हम तेरे ऊपर इसलिए रखते हैं,
हम जानते हैं कि तू ना फायदा पहुंचा सकता है ना नुकसान पहुंचा सकता है, तेरे बस में कुछ भी नहीं है, लेकिन सिर्फ हम इसलिए चूमने चले आते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुझे चूमा है। मुमताज, अब्दुल हादी का जवाब बहुत सही है और बहुत परफेक्ट है। जब भी कोई शख्स आपसे कोई चीज पूछे हदीस के ताल्लुक से, अगर कोई हदीस है और कहे कि आप ऐसा क्यों करते हो, तो आप लॉजिक ना बता करके, पहले लॉजिक में ना जाए कि ऐसा है तो इसकी एक मत ये है तो ये है, आप सिर्फ ये कह दो कि इसको, इस काम को मेरे नबी जनाब अरबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया है और हम उस काम को बहुसन खूबी करने के लिए तैयार हैं जो हमारे नबी ने किया है या करने का हुक्म दिया है या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने किया गया है और आप खामोश रहे हैं। तो तौहीद उलूहियत आप समझ गए कि तमाम किस्म की इबादतें अल्लाह ताला के लिए होनी चाहिए, अल्लाह के अलावा किसी की इबादत नहीं होनी चाहिए। चलिए, तौहीद अस्मा व सिफात क्या है? तौहीद अस्मा व सिफात क्या है? तौहीद अस्मा व सिफात का मतलब यह है कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी किताब में कुरान मजीद के अंदर और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अल्लाह तबारक व तआला की सिफतें खूबियां बयान फरमाई हैं उन्हें उन्हीं के शायान शान यानी अल्लाह तबारक व तआला के जो शायान शान है बिना किसी मतलब उसके अंदर कोई तावील नहीं करेंगे कि ऐसा है तो ऐसा है तो वैसा है तो वैसा है और उसके अंदर हम कोई मिसाल भी नहीं देंगे। इंसान से अल्लाह तबारक व तआला की हम मिसाल नहीं देंगे और ना ही कोई चीज हम छोड़ेंगे, जो भी चीज है, और ना ही किसी चीज से मुशाबहत देंगे हम, ये इसके तरीके से हो सकता है। जैसे मिसाल के तौर पे कुरान मजीद के अंदर है कि अर्रहमान अलल अर्श इस्तवा, अल्लाह तबारक व तआला अर्श पर जलवा अफरोज है, जलवा अफरोज है, ठीक है। या अल्लाह तबारक व तआला आसमान दुनिया पर नाजिल होता है या अल्लाह तबारक व तआला के हाथ है, तो इसमें हम ये कहेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला के हाथ हैं, लेकिन वो कैसे हमें पता नहीं है, वो ऐसे ही हैं जैसे कि अल्लाह तबारक व तआला के शायान शान है। या अल्लाह तबारक व तआला अर्श पर जलवा अफरोज है, तो अब हम अर्श के बारे में नहीं बताएंगे कि अर्श ऐसा है और अल्लाह तबारक व तआला ऐसे बैठे है, ऐसे जलवा अफरोज है, हाथ ऐसे रखे हुए है, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। हम आंख बंद करके मान लेंगे और कहेंगे कि ये चीजें अल्लाह तबारक व तआला के जो भी शायान शान हैं उसी तरीके से अल्लाह तबारक व तआला उसका मुस्तहिक और हकदार है। एक बार इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि इसी आयत के बारे में अर्रहमान अलल अर्श इस्तवा कि अलिस्तवाउ मालूम वल कैफु मजहूल वल ईमानु बिही वाजिब वस्सुआल अनहु बिदअ। चार चीजें बतलाई उन्होंने अस्मा सिफात के ताल्लुक से और बिलखसूस इस्तवा के ताल्लुक से कि अल्लाह तबारक व तआला अर्श पर जलवा अफरोज है, ये पता है हमें, ये हमें पता है कि अल्लाह तबारक व तआला अर्श पर जलवा अफरोज है, लेकिन कैफियत कैसी है ये मुझे पता नहीं। वल कैफ मजहूल, कैसी कैफियत है, कैसे बैठा है अल्लाह तबारक व तआला, कैसा है उसका अर्श, ये बिल्कुल हमें पता नहीं है। अर्श है, हमें इसके ऊपर ईमान है, अल्लाह तबारक व तआला अर्श के ऊपर जलवा अफरोज है, इस पर हमारा ईमान है, लेकिन कैसे है ये मुझे पता नहीं। वल ईमान बिही वाजिब, और इसके ऊपर ईमान लाना क्या है, वाजिब है। अगर आप ईमान नहीं लाएंगे तो आप दायरे इस्लाम से खारिज हो जाएंगे, आप अपने आप को मुसलमान कहलवा नहीं सकते हैं। वस्सुआल अनहु बिदअह, और इसके ताल्लुक से सवाल करना क्या है, बिदअत है। इसलिए हम अस्मा व सिफात के बाद में जब भी आएंगे तो हम कह देंगे कि ये अल्लाह तबारक व तआला के जो शायान शान है वैसे ही। अब अल्लाह तबारक व तआला आसमान दुनिया पर नाजिल होता तो कैसे नाजिल होता है, जिस तरह से हम उतरते हैं उस तरह से उतरता है नहीं, अल्लाह तबारक व तआला को ज्यादा बेहतर और पता है। अल्लाह तबारक व तआला के हाथ हैं, अल्लाह तबारक व तआला समी है, सुनता है, कैसे सुनता है, हमारी जैसे सुनता है नहीं, कतान नहीं, लैसा कमिस्लिही शय, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया है कि लैसा कमिस्लिही शय वहुवा समीउल बसीर, अल्लाह तबारक व तआला की तरह से दुनिया के अंदर कोई भी चीज नहीं है, कायनात के अंदर दुनिया के अंदर कोई चीज नहीं है जिससे अल्लाह तबारक व तआला के साथ तशबीह दी जाए, और वो सब कुछ देखने वाला है और सब कुछ सुनने वाला है, सब कुछ देखने वाला है और सब कुछ सुनने वाला है। इसलिए जब भी आपके समाज और माशरे में कोई आए और जहां बात अल्लाह तबारक व तआला की, जिसे दुआ करने की बात है, और कहे कि कैसे आप अल्लाह ताला से डायरेक्ट दुआ कर सकते हो,
अभी छत पे जाने के लिए आपको सीढ़ी की जरूरत है, और कहे कि समंदर क्रॉस करने के लिए ब्रिज की जरूरत है, जज तक पहुंचने के लिए वकील की जरूरत है, तो अल्लाह तक पहुंचने के लिए तो किसी ना किसी वसीले की जरूरत है, कैसे पहुंच पाएंगे? तो आपका जवाब क्या होगा? इतने सारे बच्चे हमारे पास बैठे हुए हैं, आपने समझ लिया ना, अगर कोई आए और आपसे कहे ऐसे ऐसे तो आप सब क्या जवाब देंगे, कौन जवाब देंगे? यहाँ हमारे एक छोटे छोटे शागिर्द हैं, नाम उनका मुझे पता नहीं, अदनान वसी है या जो भी है, नाम बताइए अपना बेटा। हाँ बताइए। अस्सलाम जी शेख, क्या नाम है आपका? अब्दुल वसी। आप ये बताइए, जैसे मैंने बताया जवाब क्या होगा, अभी जो सवाल किया मैंने उसका जवाब क्या होगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए रास्ते से चलेंगे तो अल्लाह के नजदीक पहुंचेंगे। मुमताज। नहीं, मैंने कहा कि जैसे कोई आए अभी और आपसे कहे कि चीजों को छत पे जाने के लिए सीढ़ी की जरूरत है, और जज तक पहुंचने के लिए वकील करने पड़ते हैं, केस आपका चला जाए कोर्ट में, या मिसाल के तौर पे इंडिया से सऊदी जाना है तो फ्लाइट की जरूरत पड़ती है, तो अल्लाह तक पहुंचने के लिए आप डांट कैसे दुआ कर सकते हो? लाजिम किसी का वसीला चाहिए बीच में, तो क्या जवाब देंगे आप? कहां गए? अच्छा चलो कोई बात नहीं, आपने ट्राई किया है, अभी आप इंशाल्लाह जवाब सुन लेंगे बच्चों से। मैं दूसरे बच्चे को टाइम देना चाहूंगा। बहुत अच्छे अब्दुल वसी साहब, बहुत अच्छे। यहाँ पे अब्दुल्ला साहब, जी अब्दुल्ला साहब माइक खोलिए, अपना माइक खोलिए जी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वबरकातुहु। कैसे हो भाई? ठीक हो अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? अल्लाह करम। कहाँ से हो यार? ओ कुरला। हाँ मैं वो उमरा अलखबर बोला था ना, अलखबर अलखबर, अरे भूल गया भाई। बताओ क्या जवाब दोगे आप, अगर कोई आ करके बोल दे ऐसे तो क्या जवाब दोगे उसको? अल्लाह के पास जाने के लिए हमें दुआ, अल्लाह की इबादत और दुआ मांगना चाहिए। नहीं, अगर कोई आकर के कहे कि यार देखो जब आप छत पे जाते हो सीढ़ी लगानी पड़ती है, मामूली सा छत है, और अल्लाह ताला तो अर्श पर मुस्तवी है, तो वहां तक मेरी बात पहुंचाने के लिए आपको तो किसी की जरूरत पड़ेगी, कोई वास्ते की, बीच में कोई वसीला। दुआ और इबादत। हाँ, दुआ और इबादत। हाँ चलिए, आपका जवाब ही अधूरा है, मैं लेना चाहूंगा किसी और बच्चे से। बहुत अच्छा ट्राई किया आपने। कौन जवाब देंगे? समझ रहे हैं ना आप लोग मेरी बात को? अब्दुल हादी चले। यहाँ पे मोहम्मद अशफाक साहब हैं। जी अशफाक साहब माइक खोलिए, अपना माइक खोले। माइक अशफाक, मोहम्मद अशफाक, प्लीज ओपन योर माइक। माइक, हाँ चलो शाबाश। वालेकुम सलाम, क्या जवाब देंगे बेटा आप इसका? नमाज के जरिए। नहीं, जैसे कोई जैसे दुआ करनी है, डायरेक्ट दुआ करनी है, तो क्या अल्लाह ताला से आप डायरेक्ट दुआ कर लेंगे कि लाजिम किसी का बीच में वसीला चाहिए? जैसे कोई चीज मांगनी है अल्लाह ताला से, बगैर नमाज पढ़े दुआ नहीं कर सकते हैं? जैसे आप बैठे आपको दुआ करने की जरूरत नहीं कर सकते हैं? नमाज पढ़ना जरूरी है दुआ के लिए? नमाज पढ़ना जरूरी है? नहीं, दुआ करने के लिए नमाज पढ़ने की जरूरत नहीं है। पूरी नमाज दुआ है, उसके बाद भी हम दुआ करते हैं, हमें दुआ ज्यादा से ज्यादा करनी चाहिए। नमाज देखो, दुआ करने के लिए नमाज की जरूरत नहीं है। आप ऐसे बैठे हैं घर में अपने, दुआ करें रब्बना आतना फिद दुनिया हसना वफिल आखिरति हसना वक़िना अज़ाब अन्नार। आप मांगो अल्लाह ताला से जो मांगनी है, जरूरी नहीं है नमाज पढ़ना, दुआ कभी भी कर सकते हैं आप। हाँ तो कौन जवाब देंगे? अरे भाई बहुत सारे लोग हैं तो जवाब देना। चलिए, लगता है सवाल आप लोगों के लिए थोड़ा सा हार्ड हो गया है, देख लेते हैं। हाँ हाँ जी, हमूद इधर देखो। हमूद, व्हाट इज दिस? बोलो, माइक खोलो। माइक हमूद, ओपन योर माइक। हेलो, तो क्या जवाब देंगे आप? हेलो। हाँ
नहीं चले खैर आप लोगों के पास जाकर के मुझे लगता है टाइम नहीं में जवाब नहीं मिल पा रहा है। देखो इसमें जवाब ये है कि आप उनसे कहें कि अल्लाह तबारक व तआला और मखलूक दोनों में बड़ा फर्क है और आप उनके सामने यही मिसाल रख दें याद रख दें लैसा कमिस्लिही शय वहुवा समीउल बसीर। अल्लाह तबारक व तआला को इंसान से तशबीह नहीं दो। अल्लाह ताला कहता है उदउनी यस्तजिब लकुम, मुझसे दुआ मांगो हम तुम्हारी दुआ को कबूल करते हैं। और अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदे से उसके शहरक से ज्यादा करीब है। और आप जब नमाज पढ़ते हो जब सजदे में जाते हो तो सबसे ज्यादा करीब आप अल्लाह ताला के हो जाते हो, तो इतनी कुर्बत हो गई फिर किसी के वसीले की जरूरत नहीं है। और जब वसीला है वो दूसरे सारे वसीले तीन है मैंने आप लोगों को बताया था, फिर आएगा इंशाल्लाह मौका तो बताऊंगा, अभी उसकी जरूरत नहीं है। तो दुआएं अल्लाह तबारक व तआला से डायरेक्ट मांगे। अल्लाह ताला कहता है उदउनी अस्तजिब लकुम, मुझसे दुआ मांगो मैं तुम्हारी दुआ को कबूल करूंगा। चलिए अब एक सवाल और है कि क्या अल्लाह तबारक व तआला हमारे साथ साथ मौजूद है, जैसे कहते हैं हाजिर नाजिर मान करके बोलो अल्लाह ताला से, क्या अल्लाह ताला हर जगह मौजूद है? कौन जवाब देंगे? क्या अल्लाह तबारक व तआला हर जगह मौजूद है? यहिया यहिया माइक खोलिए अपना, यहिया साहब माइक खोलिए। इल्म के जरिए से। अहसन, अरे यार आप तो बहुत बड़े शेख हो भाई। यहिया भाई इल्म के जरिए से कैसे, आप मुझे समझाओ कैसे इल्म के जरिए से? यहिया अल्लाह ताला सब कुछ जानते हैं। हाँ यहिया का जवाब ये सही है कि पूरी दुनिया के अंदर हर जगह लोग क्या कर रहे हैं, लोगों को चाहिए क्या, वो सुनता भी है, वो देखता भी है, वो जवाब भी देता है। एक वक्त पूरी दुनिया में क्या हो रहा है सब कुछ अल्लाह ताला जानता है। उसका इल्म जो है हर जगह मौजूद है। वो जानता है कि काले पत्थर पे काली रात में काली चींटी का डायरेक्शन क्या है, वो भी अल्लाह तबारक व तआला जानता है। तो अल्लाह ताला अपने इल्म के एतबार से हर जगह मौजूद है, लेकिन अपनी जात के एतबार से अल्लाह तबारक व तआला हर जगह मौजूद नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला अपनी जात मतलब अपनी शख्सियत के एतबार से, अल्लाह तबारक व तआला अपनी जात के एतबार से जिसकी जिस जो उसकी जात है उस हिसाब से अल्लाह तबारक व तआला हर जगह मौजूद नहीं है, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला अर्श पर मौजूद है। अल्लाह तबारक व तआला की जो जात है वो अर्श पर मौजूद है, और इल्म के एतबार से अल्लाह तबारक व तआला हर जगह जान रहा होता है कि यहाँ इंडिया में क्या हो रहा है, पाकिस्तान में क्या हो रहा है, श्रीलंका में क्या हो रहा है, बल्कि पूरी दुनिया में क्या हो रहा है। और अल्लाह तबारक व तआला ये भी जानता है कि आप क्या चाहते हो। इतने लोग हैं, इतने लोग हैं, और इन सारे लोगों को क्या चाहिए ये अल्लाह ताला जानता है। इन सारे लोगों को क्या चाहिए, वो क्या मांग रहे हैं अल्लाह ताला जानता है, वो क्या मांग रहे हैं अल्लाह ताला जानता है, और क्या अल्लाह ताला ने उनको देना है वो भी अल्लाह तबारक व तआला जानता है। यानी बैक वक्त अल्लाह तबारक व तआला हमारी बातों को सुनता है और हमारी बातों को जानता भी है। चलिए शाबाश। ला इलाहा इल्लल्लाह के बारे में तो आप लोग जान गए ना, ला इलाहा इल्लल्लाह के बारे में आप लोग जान भी गए कि ला इलाहा इल्लल्लाह का माना क्या है। ला इलाहा के माने ये हैं कि नहीं है कोई माबूद बरहक मगर अल्लाह और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह। इसका तर्जमा आप लोग जान जाइए क्योंकि आपका कलमा है ये, और वो कलमा जो आप पढ़ रहे हैं आपको पता होना चाहिए कि इसके अंदर है क्या। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, मैं गवाही देता हूं कि नहीं है कोई माबूद बरहक मगर अल्लाह। माबूद बरहक यानी कोई ऐसी जात नहीं जिसकी इबादत की जाए सिवाय अल्लाह तबारक व तआला के, और मैं इस बात की भी गवाही देता हूं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। अच्छा एक सवाल और अगर आप लोगों से पूछूं तो क्या जवाब देंगे आप लोग कि हम लोग ज्यादा फोकस तौहीद के ऊपर करते हैं और बकिया दूसरी चीजों को इतनी ज्यादा अहमियत क्यों नहीं देते हैं? कौन बताएंगे? तौहीद के बारे में ज्यादा बात करते हैं, तौहीद के बारे में ज्यादा बात करते हैं, क्यों ऐसा?
और भी तो बहुत सारी चीजें हैं, उसके बारे में भी बात ज्यादा क्यों नहीं करते हैं? कौन बताएंगे? चले यहाँ पे अब्दुल अब्दुल हादी है इलाहाबाद से। अब्दुल हादी बताइए, माइक खोल लीजिए अपना। जी, क्योंकि दुनिया में अभी बहुत सारे लोग अभी शिर्क पे हैं, इसीलिए जवाब आपका बिल्कुल सही है। अब्दुल हादी की तौहीद बहुत अहम है आपकी जिंदगी में। आप देखो कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब दावत के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने मबूस फरमाया तो बहुत सारी बुराइयां मक्का के अंदर थी। लोग चोरी करते थे, लोग डकैतियां करते थे, लोग शराब पीते थे, लोग जना करते थे, लेकिन उन चीजों से अल्लाह तबारक व तआला ने नहीं मना करने के लिए कहा। किस चीज से मना करने के लिए कहा? कहा कि जाओ और जा करके लोगों को शिर्क से रोको। तो इसलिए यानी अल्लाह के रसूल आए और तौहीद की दावत थी और शिर्क से मना किया। और ये एक बेसिक पिलर है इस्लाम का, बेसिक पिलर है इस्लाम का। आप देखो कि आपने इस्लाम के पिलर पढ़े ना, कितने इस्लाम के पिलर? फाइव। उन फाइव में सबसे पहला क्या है? सबसे पहला ये तौहीद, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ठीक है। और दूसरी चीज ये है कि हम इसके ऊपर फोकस इसलिए ज्यादा करते हैं कि इस कलमे को कहने के बाद एक शख्स जो रिवर्ट होता है अपने दीन को छोड़कर के, अगर वो आना चाहता है तो सबसे पहले उसे नमाज नहीं पढ़ाई जाएगी, सबसे पहले उसे रोजा नहीं रखवाया जाएगा, सबसे पहले उसे ज़कात देने के लिए नहीं कहा जाएगा, बल्कि क्या कहा जाएगा कि आप इस कलमे को पढ़ो, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन रसूलुल्लाह। और इसमें भी ज्यादा अहम है कि जितने भी रसूल आए हैं, जितने भी नबी आए हैं, नूह अलैहि सलाम से लेकर के जनाब अरबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जितने भी लोग आए हैं, जितने भी अंबिया और रसूल आए हैं, सबने इसी चीज की दावत दी है, सबने इसी चीज की दावत दी है। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया वलकद बअसना फी कुल्ली उम्मतिन रसूला अन इबुदुल्लाह वजतनिबुत तागूत। और देखो, और अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया है कि और जिनको पैदा ही इसीलिए किया है, तौहीद के लिए पैदा किया है कि जाओ हम तुम्हें दुनिया के अंदर भेज रहे हैं, और दुनिया के अंदर जो भेज रहे हैं यूं बेमकसद नहीं भेज रहे हैं, बल्कि हम आपको यहाँ इसलिए भेज रहे हैं कि जाओ और अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करो। फरमाया वमा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, सूरह ज़ारियात आयत नंबर 56। वमा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि हम जिन को और इंस को महज अपनी इबादत के लिए पैदा कर रहे हैं। तो ये मकसद, इसलिए हम लोग ज्यादा तौहीद के ऊपर फोकस करते हैं। और जैसा कि मैंने बताया कि अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया, अल्लाह के रसूल से पूछा गया कि अय्यु ज़म्बि आदम या रसूल अल्लाह, आपसे पूछा गया कि अय्यु ज़म्बि आदम या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल सबसे बड़ा गुनाह कौन सा है? गुनाह की बहुत सारी कैटेगरियां हैं, बहुत सारी किस्में हैं, लेकिन सहाबी रसूल ने पूछा कि अय्यु ज़म्बि आदम या रसूल अल्लाह, ये अल्लाह के रसूल बताइए कि सबसे बड़ा गुनाह कौन सा है? तो क्या फरमाया? फरमाया अन तजअला लिल्लाहि निद्दन व हुवा खलक, अन तजअला लिल्लाहि निद्दन व हुवा खलक, कि तुम अल्लाह तबारक व तआला को, अल्लाह तबारक व तआला के साथ किसी को शरीक और साजी ठहराओ, जबकि आलम यह है कि अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हें पैदा किया है, यानी हमें और आपको इस दुनिया के अंदर पैदा करने वाला कौन है? अल्लाह तबारक व तआला ही है जिसने हमें और आपको इस दुनिया के अंदर पैदा किया है। चलिए एक सवाल और मैं आप लोगों से पूछता हूँ, मुसलमान होने के लिए कितनी शर्त है? कल मैंने आप लोगों को बताया है कि इबादत जो हम करते हैं उसकी कबूलियत के लिए दो शर्तें हैं, दो। कौन बताएंगे? जो भी हम नमाज, रोजा, हज, ज़कात, सदका, खैरात, नियाज, जो कुछ भी हम करते हैं उसको अल्लाह तबारक व तआला जब एक्सेप्ट करेगा, जब इसके अंदर दो कंडीशंस पाए जाएंगे, दो शर्तें पाई जाएंगी। क्या है दो शर्तें? कौन बताएंगे? अभी तस्वीर रेहान ने अपना हाथ उठाया, रेहान ने उठाया है, सबीहा ने उठाया है, हुज़ैफा साहब ने उठाया है, उज़्मा ने उठाया है, और सब लोग कहाँ है भाई? आप लोग क्या करते हैं? नूरुल्लाह ने उठाया हुआ है, असद आसिफ साहब को उठाए हुए हैं, यह्या साहब आप वड़ा पाव खाने गए क्या? यह्या भाई, यह्या कुरला, वड़ा पाव,
चलिए कोई नया हाथ में देख करके पूछना चाहूंगा, हुज़ैफा से पूछता हूँ। हुज़ैफा, हुज़ैफा ओपन योर माइक बेटा। मुसलमान होना खालिस अल्लाह के लिए। मुमताज, पहली शर्त यह है कि आप वो इबादत खालिस अल्लाह ताला के लिए करो, दूसरी क्या है? मुसलमान होना। मुसलमान होना जरूरी है बेटा, बगैर मुसलमान का होगा ही नहीं। चले ठीक है, अच्छा अच्छी ट्राई की आपने, जबरदस्त। चले रेहान बताइए, रेहान ओपन और माइक, रेहान माइक खोल ले अपना। जी बताइए। अल्लाह के लिए इबादत करना। मुमताज, नंबर एक अल्लाह ताला के लिए, सारी इबादत अल्लाह के लिए करना, किसी को दिखाने के लिए कुछ भी। दूसरा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के ऊपर अमल करना। मुमताज, मुमताज, एक्सेलेंट एक्सेलेंट। पहली शर्त ये है कि आप जो भी अमल करें अल्लाह ताला के बताए हुए अल्लाह ताला के लिए करें। दूसरी शर्त ये है कि आप अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके पर वो अमल करें। बहुत अच्छे। अच्छा, मुसलमान होने के लिए क्या क्या शर्तें हैं? बंदा कब मुसलमान होगा, समझ रहे ना? ये बड़ा अहम सवाल है। देखो, हम लोग तो आजकल दावा कर लेते जी हम तो मुसलमान हैं, और शायद हम लोगों ने ये सोच लिया है, शायद हम लोगों ने सोच लिया है कि मुसलमान होने के लिए तीन चार चीजें जरूरी है। मुसलमान घर में पैदा हो जाओ, उसके बाद आपका अकीका सातवें दिन हो जाए, उसके बाद आपका नाम हो जाए अब्दुल्ला अब्दुर्रहमान खालिद महमूद अहमद हामिद, अच्छा सा नाम आपका हो जाए। उसके बाद आप बस जुमा जुमा पढ़ लिया करो, बस मुसलमान हो गए, यही शायद हम लोग सोचते हैं। या अगर जुमा नहीं पढ़ सको तो ईद बकरीद पढ़ लिया करो तो मुसलमान हो गए। तो मुसलमान होने के लिए कुछ शर्तें हैं बेटा। ये क्या है? ये मुसलमान नहीं कहलाते। मुसलमान होने के लिए शहादत गए उल्फत में कदम रखना है। लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना, इतना आसान नहीं है कि बस मुसलमान हो गए। अगर इतना आसान होता इतनी बड़ी बड़ी जंगें ना लड़ी जाती, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का वाले मक्का से बाहर ना निकाल देते और वो आपके कत्ल करने के दर पे ना आ जाते, आपको इतना नुकसान नहीं पहुंचाते। क्या पड़ी थी बेचारों को, मक्का ही कहते अपने अपने गैर हो गए। तो ये चीजें हैं। तो मुसलमान होने के लिए पहली शर्त ये है कि वो तौहीद की जितनी किस्में हैं मैंने बताई है, तौहीद रुबियत, तौहीद उलूहियत और तौहीद अस्मा सिफात, इन तीनों पर वो पक्का अमल पैरा हो। अगर कोई कहे, अगर वो कोई कहे कि मैं हला तो बसे, अगर कोई कहे कि जी मैं मानता हूं कि अल्लाह तबारक व तआला एक, अल्लाह एक है मैं मानता हूं, लेकिन वो इबादत ना करे, यानी वो रब तो मानता है लेकिन अल्लाह ताला ने कहा कि नमाज पढ़ो, नमाज ना पढ़े, अल्लाह ताला से इबादत का मुतालबा किया इबादत ना करे, तो फिर नहीं हो पाएगा। आप अल्लाह ताला को एक जानो, उसके काम में उसे एक जानो, और उसके साथ साथ आप सिर्फ इबादतों का मुतालबा किया गया वो सिर्फ अल्लाह ताला के लिए करो। तो पहली शर्त यह है कि तौहीद उलूहियत है और तौहीद रुबियत और तौहीद अस्मा और सिफात के ऊपर अमल पैरा हो, नंबर दो। दूसरी शर्त यह है, देखें हम आप लोग ज्यादा परेशान ना हो, अगर कुछ लिख सकते हैं तो लिख लें, हम इंशाल्लाह ग्रुप में डालेंगे किताब, आप लोग किताब पढ़ लीजिए, किताब उर्दू में है, ठीक है। दूसरी शर्त यह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो चीज लाए हैं, यानी जितनी चीजें हदीसों के अंदर मौजूद हैं उसको हम एक्सेप्ट कर लें, उसको हम क्या करें, एक्सेप्ट करें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन चीजों के करने का हुक्म दिया है बिना किसी तरद्दुद के हम उसे कर गुजरे, बिना किसी तरद्दुद के, अब मतलब उसमें कोई डाउट नहीं कि पता नहीं करना नहीं करना, जो भी हुक्म आया है सीधा उसको फॉलो करना है। और जिन चीजों से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है कि इसके करीब नहीं जाना, मतलब जो चीजें प्रोहिबिटेड हैं उसके करीब आपको नहीं जाना है, झूठ नहीं बोलना है। भाई क्यों झूठ बोलते हो? अल्लाह के रसूल झूठ बोलने से मना किया है। चीटिंग नहीं करनी है, मत चीटिंग करो, ना एग्जाम में चीटिंग करो और ना बाहर लोगों से चीटिंग करो। वालदैन की नाफरमानी ना करो, अल्लाह के रसूल ने मना किया, अल्लाह ताला ने मना किया है। तो हर वो सारे काम जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
हमें करने का हुक्म दिया है वो हम करेंगे और जिससे मना किया है उससे हम रुक जाएंगे। और कुफार और मुश्रिकीन से हम दिली दोस्ती नहीं करेंगे, जिगरी दोस्ती नहीं होनी चाहिए उनसे, बल्कि हाँ ठीक है आपके मामला उनसे हैं करें, लेकिन दिल से आप किसी को दोस्त नहीं बनाएंगे, दिल से आप किसी को दोस्त नहीं बनाएंगे, लेकिन अगर उनसे आपके मामला हैं तो आप उनसे मामला कर सकते हैं। अलबत्ता जो मुस्लिम है उनसे हमारी जो दोस्ती होनी चाहिए वो हकीकी दोस्ती होनी चाहिए। और इतनी सी बातें हैं नसीहत। और चौथी चीज ये है कि नसीहत को के फरीजे को अदा करें। इसका मतलब ये है कि हम अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर का फरीजा भी अंजाम दें। नसीहत के फरीजे को अदा करें, जो ये कहे कि मुसलमान अगरचे शिर्क कुफ्र और गुनाहों के मुर्तकिब हों हम उनसे छेड़छाड़ नहीं करेंगे, वो हकीकी मुसलमान नहीं हो सकता है। देखो आपके इलाके में, आपके समाज में और माशरे में अगर कोई ऐसा शख्स है जो बिदात करता है, जो शिर्क करता है, जो गुनाह करता है, तो आप उसको उसकी हालत पे ना छोड़ दीजिए, बल्कि ये आपका फरीजा है। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया है वलतकुन मिनकुम उम्मतुन यदउना इलल खैर वयअमुरूना बिल मारूफ वयनहउना अनिल मुनकर, कि एक जमात हमेशा ऐसी होनी चाहिए जो लोगों को भलाई का हुक्म दे, बुराई से रोके। आप उनको उनकी हालत में नहीं छोड़ देंगे, वरना उनके साथ सबके सब मारे जाएंगे। जैसे मिसाल के तौर पे हदीस के अंदर एक मिसाल भी है कि अगर आप किसी जहाज में सफर कर रहे हैं, पानी का जहाज है और वो डबल डेकर है, नीचे भी है ऊपर भी है, नीचे भी है ऊपर भी है, और आप उसमें सफर कर रहे हैं और नीचे वाले ऊपर जा करके पानी लेकर के आते हैं, ठीक है आप लोग मेरी बात समझ रहे हैं। अब नीचे वालों ने सोचा कि यार खामखा हम लोग जा करके परेशान करते हैं उन लोगों को, तो नीचे से थोड़ा सुराख कर लेते हैं, पानी यहीं से ले लेते हैं, क्योंकि ये पानी तो हमारे पास करीब ही है, हम क्यों दूसरे को परेशान करेंगे। आपको पता चला कि वो लोग ऐसा सोच रहे हैं तो उनको मना करना पड़ेगा, वरना उनके साथ आप भी डूब जाएंगे। तो समाज और माशरे में अगर ऐसे लोग हैं तो उनको बुराई से रोकना हमारा फरीजा है। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया उदउ इला सबील रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसना वजादिलहुम बिल्लति हिय अहसन। ऐ नबी अपने रब के रास्ते की तरफ दावत हिकमत और उम्दा नसीहत के साथ और लोगों से ऐसे मुबाहसा करो जो बेहतर तरीके से, मतलब आप उनसे जब आर्गुमेंट करें तो लड़ाई झगड़े वाली बात ना हो, आप उनसे प्यार मोहब्बत से बात करें, आप उनको समझाएं, आप उनको बताएं कि ये काम आप कर रहे हैं गलत कर रहे हैं, ये काम करेंगे तो सही है। तो इस तरीके से जब आप बड़े हो जाएंगे, जब आप दावत के मैदान में आएंगे, तो आपको जब किसी से आर्ग्यूमेंट करेंगे तो लड़ाई झगड़ा नहीं करनी है कि नहीं ये ऐसा करना है, आप ऐसा नहीं कहेंगे, बल्कि आप उनको एग्जाम्पल दे करके, आप उनको मिसाल दे करके, आप उनको बहुत प्यार से उनको समझाएंगे, ठीक है। अच्छा जब इंसान गुनाह कर बैठता है तो गुनाह करने के बाद इंसान को क्या करना चाहिए, कौन बताएंगे? जैसे इंसान से कोई गुनाह सरजद हो गया, कोई गलत काम हो गया, अब उसको क्या करना चाहिए? यहाँ पे भाई दो शेख लोग बैठे हैं, माइक खोला जाए। जी शुमाइल खान माइक खोलिए अपना बेटा। आप ये बताइए कि जैसे दुनिया के अंदर लोग होते हैं, अगर हमसे कोई गुनाह सरजद हो गया तो क्या करना चाहिए? तौबा करनी चाहिए। मुमताज आप कहाँ से हो? अच्छा मुंबई से है। आपका जवाब सही है। शुमेल ने कहा है कि तौबा करनी चाहिए। तौबा किससे करेंगे? जाहिर सी बात है तौबा अल्लाह ताला से करेंगे, क्योंकि गुनाह हमने किया है, अल्लाह ताला की नाफरमानी की है, तो अल्लाह ताला से ही माफी मांगेंगे कि अल्लाह ताला हमें माफ कर दे। लेकिन कैसे तौबा करेंगे? तौबा करने की कुछ शर्तें हैं। तौबा करने की कुछ शर्तें हैं, वो क्या है? सबसे पहली शर्त यह है जो इखलास होनी चाहिए, यानी गुनाह को तौबा सिर्फ अल्लाह ताला के लिए हो। दूसरी चीज यह है कि गुनहगार जो कुछ गुनाह का काम किया उसके ऊपर वो शर्मिंदा हो, तो मैंने क्यों कर दिया, ऐसा नहीं करना चाहिए। नंबर तीन है अल्लाह ताला से वो वादा करे कि वो इस गुनाह को छोड़ देगा। पहली चीज यह है कि इखलास होनी चाहिए, दूसरी चीज यह है कि आपको शर्मिंदगी होनी चाहिए कि मैंने ये काम क्यों कर दिया, गुनाह का काम मैंने क्यों कर दिया। नंबर तीन यह है कि गुनहगार
गुनहगार अपने जो गुनाह किया उसको छोड़ने का वादा करे। नंबर चार है, नंबर चार गुनाह को दोबारा ना करने का अल्लाह ताला के सामने वादा करे कि मैं ये गुनाह नहीं करूंगा। ये होगी चार चीजें। अच्छा, पांचवी चीज भी है। पांचवी चीज ये है कि हुकूक के ताल्लुक से, जैसे मिसाल के तौर पे किसी इंसान की कोई हक तलफी कर ली है, किसी का माल हड़प कर लिया है, किसी का कुछ कर लिया है, तो जो अल्लाह ताला का हक है तो उसके ताल्लुक से ही है, लेकिन जो बंदों का हक है अगर उसके अंदर हक तलफी हुई है तो जा करके जिसके साथ हक तलफी हुई है तो जा करके या तो उसका वो वापस कर दे, और अगर वापस नहीं कर सकते तो जा करके उससे आप माफी मांग ले, वापस जा करके उससे माफी मांग ले। और गुनाह ये तो तौबा का दरवाजा है ना, ये खुला हुआ है, हमेशा खुला हुआ है जब तक कि इंसान का अब और तब ना लग जाए। जब इंसान का अब तब लग जाएगा, यानी जब वो मौत और जिंदगी के बीच जी रहा होगा, तब अल्लाह तबारक व तआला तौबा का दरवाजा बंद कर देता है। तिर्मिजी शरीफ के अंदर एक रवायत है कि इन्नल्लाह यक़बलू तौबतल अब्दी मा लम युग़र्गिर, कि अल्लाह तबारक व तआला हालत नजा से पहले तक अल्लाह तबारक व तआला ने तौबा का दरवाजा खोल रखा है। तो ये सारी चीजें हो गई मेरे भाइयों और दोस्तों। तो कबूलियत अमल के शर्त जो मैंने आपको बताए हैं कि अल्लाह तबारक व तआला के ऊपर ईमान लाना, दूसरा ये है इखलास होना चाहिए। पहली चीज तो यही है कि जब तक आप मोमिन नहीं रहेंगे आपकी कोई अमल कबूल नहीं होगा, लेकिन यहाँ पे तफसील है। बेसिक चीज ये है, जो अहम है, खुलासा है कि कबूलियत अमल के दो शर्तें हैं। एक तो ये है कि इखलास होना चाहिए और दूसरे उसके अंदर मुताबत होनी चाहिए। अच्छा, नीयत के अंदर बड़ा मसला होता है, नीयत के ताल्लुक से कि नीयत में, और एक चीज तो हम सारे लोग जानते हैं कि सारे अमल अल्लाह तबारक व तआला उसे कबूल करेगा जब आप नीयत करेंगे। नीयत किसे कहते हैं, कौन बताएंगे? ये नीयत नहीं, नीयत बांधने वाली बात नहीं, नीयत किसे कहते हैं? जैसे आप मिसाल के तौर पे कोई इबादत कर रहे हैं, कोई कुछ कर रहे हैं, तो नीयत कब करते हैं और नीयत करने का हुक्म क्या है और नीयत किस चीज का नाम है? नीयत को जबान से करनी है, दिल से करनी है? बताइए बच्चों। चले, यहाँ पे कोई नए लोग हाथ उठाएं, सब पुराने उठा रहे हैं। हाँ, यहाँ उज्मा काजी, उज्मा। नियत दिल के इरादे का नाम है। गुड, नियत दिल के इरादे का नाम है। और बताओ, अगर कोई जबान से अदा करता है तो नियत नहीं होगी? होगी, लेकिन नियत दिल से नियत करते हैं। आप कह रहे होगी, लेकिन दिल से कैसे? आप एक बात बोलो, अगर कोई शख्स जबान से नियत करता है, जैसे आप मिसाल के तौर पर नमाज पढ़ती हो, तो आप कैसे नमाज पढ़ती हो? जैसे मिसाल के तौर पर अभी आपको ईशा की नमाज पढ़नी है इंडिया में, तो आप ईशा की नमाज पढ़ने के लिए नियत कैसे करेंगे, बताएं मुझे? सोच सकते हैं कि हम ईशा की नमाज पढ़े, ठीक है, और अगर जबान से नियत करेंगे तो कैसे करेंगे? मैं नियत करती हूँ कि ईशा की नमाज पढ़े। तो दोनों सही है, दोनों में से एक ही सही है। आप किसको सही मानती हैं, जबान से कि दिल से नियत करना? दिल से। तो जबान से नियत करोगे तो सही होगा कि नहीं सही होगा? आपको कंफ्यूजन है, आप बोलते हो ये भी सही है, वो भी सही है। हाँ, जरूरी नहीं है, जरूरी नहीं है, ही नहीं। उज्मा काजी, है ही नहीं जबान से नियत। जबान से नियत दीन के अंदर नहीं इजाद है, ठीक है? तो अगर आपके जहन में ये बात है तो उसको आप डिलीट कर दीजिए अपनी मेमोरी से, जबान से नियत करना डिलीटिंग। ओके, सिर्फ जबान दिल के इरादे का नाम नियत है, जबान से नियत नहीं करनी है। लेकिन आप लोगों में से कुछ लोग कंफ्यूज कर सकते हैं आपको कि अरे शेख साहब कैसे बोल रहे हैं, हम लोग तो उमरा करने जाते हैं तो हम लोग कहते हैं लब्बैक अल्लाहुम्मा उमरतन, लब्बैक अल्लाहुम्मा हज्जन, वहां पे आप जबान से नियत कर रहे हैं और यहाँ नमाज में हमसे कह रहे हैं कि जबान से नियत ना करें, इसका जवाब कौन देंगे?
आप लोग समझ रहे हैं मेरी बात को ना। जैसे आप मुझसे ये कंप्लेन कर सकते हो, कह सकते हो कि शेख साहब आप तो जबान से जिद करने के लिए मना करते हैं, अल्लाह के रसूल ने सिखलाया है लब्बैक अल्लाहुम्मा उमरतन लब्बैक अल्लाहुम्मा हज्जन, वहां पे तो आप तलबिया पुकार रहे हो, आप तो कहते हो लब्बैक अल्लाहुम्मा, दिल से वो भी सोच लो, तो वहां पे क्यों कहते हो, यहाँ पे क्यों नहीं कहते, तो कौन बताएंगे? चले निखात बताओ। उम्र के लिए नियत जरूरी है। नियत तो बेटा हर चीज के लिए जरूरी है, उमरा करो, हज करो, नमाज, जबान से जरूरी है। क्यों जरूरी है वहां पे, यहाँ पे क्यों जरूरी नहीं है? चलो मैं आप लोगों को बतलाता हूँ, टाइम जाया ना कर, कौन बताएंगे? नसरुल्ला बताओगे तुम कुछ? नसरुल्ला? हाँ नसरुल्ला, आप सवाल फिर से दोहरा सकते हैं? सवाल मेरा ये है कि जब हम नमाज पढ़ते हैं तो हम कहते हैं, नहीं कहेंगे मैं नमाज पढ़ता हूँ चार रकात है कि वो मेरा काबा सर इमाम के पीछे बिस्मिल्लाह, ये नहीं कहेंगे क्योंकि तो अल्लाह के रसूल ने नहीं कहा है, ठीक है? अल्लाह के रसूल ने दिल में नियत की है। अब जब आप उठते हैं नमाज पढ़ने के लिए, आप जब वजू बनाते हैं तभी नियत है आपकी, अपने घर से निकल करके मस्जिद की तरफ जाते हैं नियत है आपकी, ये नियत है, ठीक है? तो आप जब नमाज पढ़ने जाएंगे तो फिर आप नियत जबान से नहीं कहेंगे क्योंकि ये साबित नहीं है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वैसे भी आप देखो कि पूरी दुनिया में लोग नमाज किस लैंग्वेज में पढ़ते हैं? नसरुल्ला, पूरी दुनिया के अंदर लोग नमाज कौन सी लैंग्वेज में पढ़ते हैं? नमाज अरबिक में। अरबिक में, तो फिर नियत उर्दू में कैसे हो जाती है? नहीं, नियत तो नियत हमारी दिल की होती है ना, तो नहीं, नहीं, जो लोग करते हैं मैं उनकी बात कर रहा हूँ। एक उर्दू स्पीकिंग उर्दू में नियत करता है, एक अरबी स्पीकिंग अरबी में नियत करता है, एक बंगला स्पीकिंग बंगला में करता है, एक इंग्लिश स्पीकिंग इंग्लिश में करता है, पंजाबी स्पीकिंग पंजाबी में करता है, मलयालम स्पीकिंग मलयालम में करता है, तेलुगु तेलुगु में करता है। तो नमाज सब अरबी में है तो ये सब इख्तलाफ क्यों? इसका मतलब ये है कि ये बात की इजाद की हुई चीज है। अब जो जो हमारा सवाल है आपसे वो ये है कि हम नमाज में नहीं करते हैं तो फिर हम हज और उम्र में क्यों कहते हैं लब्बैक अल्लाहुम्मा हज्जन लब्बैक अल्लाहुम्मा उम्रतन? क्योंकि वो सुन्नत है। नहीं, मेरी बात सुने, क्योंकि जब आप आपकी नियत तो घर से है ना, जैसे मिसाल के तौर पर आप दम्माम में रहते हो और आप अपने अब्बू के साथ निकल रहे हो कि हम उम्रा करने जा रहे हैं, तो नियत कहाँ से? नियत तो यही से है। नियत तो आप जब यहाँ से निकले गाड़ी में या बस में या फ्लाइट में जब भी गए तो आपकी नियत यही से है कि आप जा रहे हैं, जद्दा जाएंगे, जद्दा से मक्का जाएंगे, सब कुछ करेंगे, तो नियत तो यही से आपकी। लेकिन उस वक्त जब आप ये कह रहे थे लब्बैक अल्लाहुम्मा हज्जन या लब्बैक अल्लाहुम्मा उमरतन, तो अब मुकम्मल तौर से आप उस नुसुक में दाखिल हो गए, समझ रहे हैं ना? मतलब वो काम आप प्रैक्टिकली करने जा रहे हो, अब सारी चीजें आपको वही करनी है। बहुत सारी पाबंदियां आपके ऊपर लग जाती है, जैसे बाल आप ढक नहीं सकते हैं, टोपी आप पहन नहीं सकते हैं, सिला हुआ कपड़ा आप नहीं पहन सकते हैं, शिकार आप कर नहीं सकते हैं, निकाह आप नहीं कर सकते हैं, नाखून आप काट नहीं सकते हैं, तो ये पाबंदी वहां लगी, नियत थी तब तक पाबंदी नहीं लगी, लेकिन जब आप उस इबादत में दाखिल हो गए तो आप पाबंदी लग गई। यही मसला नमाज का भी है, जैसे आपने नियत है घर से निकले हैं जोहर की नमाज पढ़ने जा रहे हैं, अभी आप बोलो चालो खाओ पियो नसीब जाक जो मिल गया, क्या हाल अभी कैसे हो कहाँ जा रहे हो, लेकिन जब आप कहते हो अल्लाहु अकबर, जब आप तकबीर तहरीमा कहते हो अल्लाहु अकबर, तो अब क्या हो गया? अब सब फाउंडेशन लग गया आपके ऊपर, आप ना खा सकते हो ना पी सकते हो ना हंस सकते हो ना बोल सकते हो। इसी तरीके से जब आप लब्बैक अल्लाहुम्मा उमरतन कहते हैं तो गोया कि अब आपने उमरा का काम शुरू कर दिया, अब जा रहे हो। अच्छा, मतलब कि वो जो काम पर्टिकुलर काम है वो हमने शुरू किया तो हम उस काम के एरिया में आ चुके हैं, मतलब कि हाँ, जैसे आप तकबीर तहरीमा कहकर के नमाज में दाखिल हो गए, वैसे ही लब्बैक अल्लाहुम्मा उमरतन और लब्बैक अल्लाहुम्मा हज्जन कहकर के आप उमरा और हज में दाखिल हो गए, तो नियत नहीं है। नियत तो ऑलरेडी आपकी है, आप इंडिया में हैं और आपने फॉर्म फिलअप कर दिया है, हज कमेटी की पूरी कार्रवाई हो रही है, नियत तो आपकी है, नियत तो आपकी इंडिया से ही है, लेकिन जब आप कहते हैं लब्बैक अल्लाहुम्मा हज्जन लब्बैक अल्लाहुम्मा उमरतन, तो खलास अभी बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो आप नहीं कर सकते, जो आपके लिए जायज थी नहीं कर सकते हैं। तो अब यहीं से अपनी बात को खत्म करते हैं,
और अल्लाह ताला से यही दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला आप सब बच्चों को अल्लाह ताला कामयाब करे, और आप लोग अपने साथ साथ दूसरों को भी लेकर के आइए, अकेले आना काफी नहीं है। और ये किताब इंशाल्लाह हम भेज दे रहे हैं दारुल खैर फाउंडेशन को, और वो लोग आपको भेज देंगे, आप लोग इसको पढ़ सकते हैं, क्योंकि मैं सीरियल वाइज पूरा नहीं पढ़ा रहा हूँ, मतलब छोड़ छोड़ करके, तो आप लोग पूरा पढ़ लीजिए, पूरा पढ़ लीजिएगा और अभी से पढ़ लीजिएगा उसको। अल्लाह ताला आप लोगों को खुश रखे, अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, और बस यहीं से अपनी बात को खत्म करते हैं। आप लोग अपना ख्याल रखिएगा और जाइए खाइए पीजिए नमाज अदा करिए, अल्लाह ताला सबको खुश रखे। चलो ठीक है, जज़ाकुमुल्लाह खैर, बारकल्लाहु फीकुम, सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही वसल्लम, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, व जज़ाकुमुल्लाहु खैरन व बारकल्लाहु फीकुम।